Welcome students. Now it's time to start with a very important topic and a last topic of your second chapter, that is meiosis. We have already completed mitosis. Coming to mitosis, mitosis was a equational division. That means agar parent cell mein 4 chromosome hai to daughter cells mein bhi 4 chromosomes hi honge. But meiosis is different as compared to mitosis. One of the difference between mitosis and meiosis was, which we already covered, that meiosis jo hai germ cells mein hoga aur ye responsible hai aapke gamete formation. Isko bilkul dhyan se isko us cheez ko dhyan mein rakhna. Coming to the second thing that takes place in meiosis, meiosis germ cells mein hoga aur mitosis kahan pe hua tha? Somatic cell mein. Meiosis se जो प्रोडक्ट मिलेंगे वो जेनेटिकली वेरिएबल होंगे, मतलब उनमें जेनेटिक डाइवर्सिटी होगी. वेयर एज माइटोसिस में जो हमें डॉटर सेल्स मिले वो आइडेंटिकल टू पेरेंट एंड आइडेंटिकल टू ईच अदर. वेयर एज इन केस ऑफ मियोसिस द डॉटर सेल्स दे आर नॉट आइडेंटिकल टू पेरेंट और विथ ईच अदर बिकॉज ऑफ genetic variation which takes place in meiosis. Why I am in each sentence comparing meiosis with mitosis? Because इससे ही you can compare, मतलब इससे ही आपको आसानी से याद होगा mitosis के भी characters, meiosis के भी characters. And at the end, if you will get the questions like write the difference between mitosis and meiosis, you can easily write. Now, what I said that genetic variation हो रहा है, एक genetic genetically एक चीजें उसमें modify हो रही है, मतलब जो daughter cell है वो parent cell से अलग दिख रही है. क्यों दिख रही है? उसके लिए भी एक बहुत बड़ा step है जो meiosis में होता है. So before I start with meiosis, let's understand that particular step so that when I use this term, that is crossing over to coming slides, you can understand. Now what is chromosome? Now you are very aware of, you know about something, homologous chromosome. Homologous chromosome kya hai? Ek hi character ke hai, ek hi character ki pair hoti. For example, eye color. One of the chromosome, because if I have a one pair of chromosome, and when the homologous chromosome is present, the cell is known as diploid. Yeah, right. Diploid usko bolte. Ye diploid wo bana kaise wo cell? Yes, definitely us cell ko ek paternal mila, ek maternal chromosome mila hoga. Aur us condition ko humne kya bola? Diploid stage. We have taken the example of eye color. To eye color ke liye, one of the chromosome will come from paternal side and one will chromosome will come from a maternal side. Ab ye ho gaye homologous chromosome. Coming to sister chromatins, un homologous chromosome mein maine already aapko sister chromatins bataye the. Sister chromatins bhi pata hai. Ab crossing over mein kya hota hai? Crossing over mein kya hoga? There will be a crossing over between non sister chromatins. नॉन सिस्टर क्रोमैटिन्स क्या होंगे? लेट्स अंडरस्टैंड विद, लेट मी ड्रॉ, देन यू कैन अंडरस्टैंड कि कैसे होता होगा. लेट्स इधर यहाँ. तो फॉर एग्जाम्पल दिस क्रोमोजोम इस केम फ्रॉम माई फादर. And this blue chromosome came from my mother. And this both chromosome codes for eye color. एक मम्मी के इधर से आया, एक पापा ने दिया मुझे, मेरा सेल अब क्या हो गया? Diploid. और ये दोनों chromosome क्या हो गए? They are the homologous chromosome. Why? Because they are coding for the same gene, same character. So now, what is crossing over? क्रॉसिंग ओवर क्या होगा? और ये क्या है इसके? ये सिस्टर क्रोमैटिन्स हो गए.
बट क्रॉसिंग ओवर में क्या होगा? ड्रॉ हियर, हियर, क्रॉसिंग ओवर में क्या होगा? इसके हाफ कैरेक्टर्स, सी विद दिस, नाउ आई विल चेंज द कलर सो दैट यू कैन इजीली अंडरस्टैंड दैट. सी ये नॉन सिस्टर क्रोमैटिन्स, मतलब इस ये इसके लिए तो ये नॉन सिस्टर हो गई, ये दोनों सिस्टर क्रोमैटिन्स हैं, दे आर सिस्टर क्रोमैटिन्स, बट दीज बोथ आर नॉन सिस्टर क्रोमैटिन्स, नॉन सिस्टर क्रोमैटिन्स. तो नॉन सिस्टर क्रोमैटिन्स के बीच में क्या होगी? क्रॉसिंग ओवर होगी एंड दे विल एक्सचेंज देयर कैरेक्टर, देयर जीन, देयर, दैट्स व्हाई देयर इज एक्सचेंज ऑफ सेगमेंट्स. जैसे ही एक्सचेंज ऑफ सेगमेंट्स होगा तो मतलब क्या होगा? देयर विल बी एक्सचेंज ऑफ जीन एंड दैट्स व्हाई जेनेटिक वेरिएशन. एंड हाँ, जहाँ पे ये पॉइंट, जिस पॉइंट पे वो खुद को बोलते ना क्रॉसिंग ओवर होती है, उसको बोलते हैं काइस्माटा. उसको क्या बोलते हैं? काइस्माटा. सो दैट्स व्हाई क्रॉसिंग ओवर क्या है? सिस्टर क्रोमैटिन्स रहती हैं और उसमें क्या फॉर्म होता है? एंड सी दे हैव रिटन टेट्राइड फॉर्म हुआ है. तो होमोलोगस क्रोमोसोम्स पेयर एंड एक्सचेंज सेगमेंट्स, और इसमें क्या बोलते हैं? पेयरिंग ऑफ होमोलोगस टू फॉर्म अ टेट्राइड. तो अभी क्या हो गया? दो क्रोमोसोम में ऐसा एक टेट्राइड फॉर्म होगा. तो लेट मी अगेन वेरी सिंप्लीफाई, डोंट गो विद दिस बिग बिग वर्ड्स. क्रॉसिंग ओवर में क्या होगा? होमोलोगस क्रोमोसोम होंगे. होमोलोगस क्रोमोसोम कौन से होंगे? जो एक डिप्लॉयड स्टेज होगी, इसका मतलब एक फादर की तरफ से आया, एक मदर की तरफ से आया. जैसे ही मैंने होमोलोगस बोला तो इसका मतलब क्या हो गया? वहाँ पे क्या होगा? एक ही कैरेक्टर को कोड करेगा वो क्रोमोसोम. उन दोनों के बीच में एक क्रॉसिंग ओवर होगी और उस पॉइंट को बोलते हैं काइस्मैट, और उस पर वो अपने क्या करते हैं? एक्सचेंज ऑफ सेगमेंट्स, मतलब जीन एक्सचेंज हो जाती है, एक क्रॉसिंग ओवर होता है. और यही एक बहुत बड़ा रीज़न है कि जेनेटिक वेरिएशन जो आप में आता है इसलिए होता है. यू आर नॉट कम्प्लीटली आइडेंटिकल टू योर पेरेंट्स, नॉट, यू आर नॉट, बट सम थिंग्स कम सम डज. कुछ चीज़ें कॉमन दिख रही है, कुछ चीज़ नहीं आइडेंटिकल है. तो वो जो नहीं आइडेंटिकल, इट इज़ कमिंग बिकॉज ऑफ दी क्रॉसिंग ओवर विच इज टेकिंग प्लेस इन मियोसिस के एक सेल डिविजन में. तो मियोसिस केस में होगा, जर्म सेल में होगा, गैमेट फॉर्मेशन के लिए हेल्प करता है, और येस इट इज द बिगेस्ट रीजन फॉर द जेनेटिक वेरिएशन. सो नाउ लेट मी स्टार्ट विथ, नाउ अगर आपको होमोलोगस क्रोमोजोम, सिस्टर क्रोमैटिन सब मैंने एक्सप्लेन किया है. टूडे आई हैव एक्सप्लेन यू, पहले ही आपको मैंने एक क्रॉसिंग ओवर बता दिया कि क्रॉसिंग ओवर का मतलब क्या होगा. अब मियोसिस स्टार्ट करनी है. मियोसिस के दो स्टेज होते हैं. मियोसिस एक जगह एक बार में, जैसे माइटोसिस क्या था, प्रोफेज आया, मेटाफेज आया, एनाफेज आया, टिलोफेज आया, और माइटोसिस खत्म हो गया, बिल्कुल नहीं. यहाँ पे क्या होगा? मियोसिस में दो स्टेज हैं, मियोसिस वन, मियोसिस टू. प्रोफेज वन आएगा, अगर मियोसिस में भी चार स्टेज, मियोसिस टू में भी चार स्टेज. सो दैट्स व्हाई आई हैव रिटन प्रोफेज, मेटाफेज वन, एनाफेज वन, टिलोफेज वन, एंड देन आई हैव रिटन प्रोफेज टू, मेटाफेज टू, एनाफेज टू एंड टिलोफेज टू. ये जो पहला वाला है इसमें क्रॉसिंग ओवर होगी, और यहाँ पे अगर आपको माइटोसिस समझा है तो जो मियोसिस टू है वो बिल्कुल माइटोसिस की तरह ही है. यहाँ पे एक और बात बताऊंगी, भले यहाँ पे दो प्रोफेज और ऐसे दिख रहे हैं पर डीएनए का डुप्लीकेशन एक बार ही होगा एंड दो कैरियोकाइनेसिस होंगे, मतलब दो बार न्यूक्लियर डिवाइड होंगे. सो दैट्स व्हाई व्हेन यू स्टार्ट विद अ टू एंड डिप्लॉयड स्टेज से, इन केस ऑफ मियोसिस यू स्टार्ट विद टू एंड डिप्लॉयड स्टेज से स्टार्ट करते हो एंड आपके डॉटर सेल में आते हैं एन. तो डिप्लॉयड से हैप्लॉयड की सिचुएशन आती है, मतलब आपका पेरेंट सेल में डिप्लॉयड रहता है और
और प्रोडक्ट क्या और डॉटर सेल्स कैसे मिलती हैं, हैप्लॉइड। तो मियोसिस जो है, डोंट गेट सो कंफ्यूज, मियोसिस में अभी आप बोलोगे आप, मैंने व्हाई आई सेड कि एक ही बार डुप्लीकेशन होगा, बिकॉज आप कंफ्यूज नहीं होने चाहिए कि दो प्रोफेज बोल रहे हो मैम और इंटरफेज ये सब होता है, ऐसा नहीं है। मियोसिस के पहले जब मैंने क्या बोला था, इंटरफेज आया, इंटरफेस में सेल ने अपने आप को डुप्लीकेट किया एंड नाउ जस्ट बिकॉज इट इज अ जर्म सेल इट विल फॉलो द पाथवे ऑफ मियोसिस। अब मियोसिस होगा और उसके बाद तुरंत मियोसिस टू स्टार्ट होगा, उसके बीच कोई डीएनए डुप्लीकेशन नहीं होगा। तो इन केस ऑफ मियोसिस द डीएनए विल बी डुप्लीकेटेड एट वंस एंड आफ्टर दैट टू कैरियोकाइनेसिस मीन्स दो न्यूक्लियर डिविजन होंगे। तो दिस इज द बेसिक ऑफ मियोसिस। टुडे विल फर्स्ट स्टार्ट विथ मियोसिस वन एंड देन मियोसिस टू इज एज सेम एज योर माइटोसिस। नाउ प्रोफेस, आपकी बुक में ऐसा कुछ एक डायग्राम दिखता है, 1 2 3 4 5, ऐसा 1 2 3 4 5। एक्चुअली इन योर बुक दे हैव नॉट रिटन अबाउट 1 to 5 व्हाट इट मीन्स, बट यू शुड नो बिकॉज इट कैन कम इन फॉर एग्जाम। तो ये जो 1 2 3 4 5 है, अब प्रोफेज है, देखिए स्टूडेंट इस चीज को थोड़ा मतलब, अगर व्हाट आई एनालाइज फ्रॉम योर एज योर पॉइंट ऑफ व्यू, व्हाट आई थिंक यू शुड ड्रॉ द डायग्राम फर्स्ट ऑफ ऑल एंड ट्राई टू रीड, बिकॉज व्हेन यू विल रीड दिस थिंग्स, व्हेन यू विल ड्रॉ, देन ओनली द थिंग्स विल क्लियर। अ पर्सन लाइक मी ऑल्सो, इवन आई ऑल्सो गेट कन्फ्यूज, बट बिकॉज ऑफ एक ड्रॉइंग आपको एक अपने आपको स्ट्रक्चर आपको इसका बनाना है और आपको उससे सीखना है। और आपके जो बेसिक्स मैं आपको दे रही हूँ कि अरे नहीं, स्टार्ट किससे हुआ था, टू एन सेल से, हैप्लॉइड मिलेंगे बाद में, मतलब एन सेल्स मिलेंगी, मैम ने जो बोला है उसके हिसाब से ही डायग्राम होगा। तो माइटोसिस और मियोसिस के लिए मैं आपको एक ही ट्रिक दूँ, प्लीज ड्रॉ द डायग्राम, देन ओनली द थिंग्स विल बी वेरी इजी फॉर यू। लेट्स कम टू योर बुक, 1 to 5 दिया हुआ है। अब 1 to 5 क्या है वो नहीं लिखा है, बट हमें तो सीखना है। तो 1 to 5 क्या है, ये प्रोफेज के स्टेप्स हैं कि आपके मियोसिस के, मियोसिस वन के प्रोफेज के 5 स्टेप्स हैं जिनमें प्रोफेज खत्म होगा और उसके बाद ही मेटाफेज चालू होगा। अब ये प्रोफेज 1 2 3 4 5, तो 1 इज लिप्टोटीन, देन जाइगोटीन, देन पैचिटीन, देन डिप्लोटीन, देन डायकाइनेसिस। ये 5, 1 to 5 जब खत्म होते हैं तो मतलब प्रोफेज 1 खत्म होता है। डोंट गेट स्केयर्ड ऑफ दीज वर्ड्स, लेट्स स्टार्ट विथ फर्स्ट विथ लिप्टोटीन, दैट इज प्रोफेज का पहला सब पार्ट है। प्रोफेज में लिप्टोटीन में क्या होता है, द वर्ड इज लिप्टोटीन ऑल्सो नोन एज लिप्टोनेमा। लिप्टो मतलब क्या होता है, थिन, एंड नेमा, नेमा मतलब थ्रेड। हियर वॉट विल हैपन, बिकॉज ऑलरेडी इंटरफेज आपके सेल ने, आपके सेल को पता चल चुका है कि आई हैव टू स्टार्ट द सेल डिविजन, तो उसने अपने आप को क्या किया, डुप्लीकेट करके ऑलरेडी रखा है। अब उनका क्या होगा, कंडेंसेशन होगा, तो कंडेंसेशन होगा, क्रोमैटिड से क्रोमैटिड बनेगा और क्रोमैटिड से क्या आएगा, क्रोमोसोम। इट इज वन ऑफ द शॉर्टेस्ट फेज इन प्रोफेज। तो इसमें क्या है, स्ट्रक्चर पहले ध्यान में रखना है, द ब्लैक आउटलाइन इज सेल, द पिंक आउटलाइन इज अ न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, रेड ये जो सॉरी डार्किश जो पिंक है दैट इज न्यूक्लियोलस, और सेंट्रियोल्स, मैंने सेंट्रियोल्स 2 दिखाए हैं, क्यों, क्योंकि जब डीएनए डुप्लीकेट हुआ इन इंटरफेस तो सेंट्रियोल्स भी डुप्लीकेट हो गए। तो दिस इज द प्रिपरेशन ऑफ सेल डिविजन विच इज अकरिंग इन इंटरफेज ओनली। नाउ हियर द कंडेंसेशन मतलब वो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर बनेगा, क्रोमोजोम थ्रेड लाइक हो जाए, मतलब फ्रॉम क्रोमेटिन इट विल स्टार्ट गेटिंग कंडेंस इन टू क्रोमोजोम। नाउ कमिंग टू सेकेंड स्टेज दैट इज जाइगोटीन, जाइगोटीन इज ऑल्सो नोन एज जाइगोनेमा, नेमा इज ऑलरेडी यू नो थ्रेड नाउ, एंड जाइगो मतलब पैर, जाहिर सी बात है अभी
जो स्टार्ट हुआ है, आई हैव स्टार्टेड विद दिस टू क्रोमोजोम, ये होमोलोगस क्रोमोजोम है. यहीं पे अभी रोको वीडियो एंड यू कैन राइट, यू कैन ड्रॉ दिस डायग्राम सो दैट आपकी अगला स्टेप आपके लिए बहुत इजी. अब यहाँ पे मैंने क्या बोला कि मियोसिस इज अकरिंग इन जर्म सेल. तो जर्म सेल में लेट्स टेक द एग्जांपल ऑफ आई कलर. आई कलर के लिए होमोलोगस क्रोमोजोम की एक पेयर होगी और वो पैर में एक पैर जो है एक एक क्रोमोजोम पैर में एक क्रोमोजोम पैटर्नल आया और एक क्रोमोजोम मैटर्नल आया. तो यही एक एग्जांपल अभी ले लो. यहाँ पे ये जो ग्रीन है दैट इज फ्रॉम माय मदर एंड दैट ब्लैक वन इज फ्रॉम माय फादर साइड, मतलब पैटर्नल. ठीक है, तो अभी ये डिप्लॉयड स्टेज में था, होमोलोगस क्रोमोजोम थे, जर्म सेल था और उसमें होमोलोगस क्रोमोजोम थे. आई कलर आई एम जस्ट टेकिंग द एग्जांपल. हाँ, सो अभी वो होमोलोगस क्रोमोजोम था, पैटर्नल मैटर्नल वो हो गया. अब ये क्रोमोजोम को पता है उसको क्या फॉलो करना है, मियोसिस. उसने अपने आप को क्या किया, डुप्लीकेट कर लिया, इंटरफेस. लिप्टोटीन में क्या हुआ, वो कंडेंसेशन हो गया, क्रोमोजोम बन गया. जब क्रोमोसोम में आ गया एकदम हाईली थिन स्ट्रक्चर आ गया तो हमें पता, तो अभी वो कैसे जोड़ी में अपने दिखने लगे, दिस इज दी होमोलोगस क्रोमोसोम. अब ये होमोलोगस क्रोमोसोम फॉर एग्जांपल इट इज कोडिंग फॉर आई कलर कमिंग फ्रॉम फादर एंड मदर एंड दैट इज द स्टेप ऑफ जाइगोटिन. जाइगोटिन में क्या होगा, मैटर्नल एंड पैटर्नल क्रोमोसोम कम साइड बाय साइड टू ईच अदर एंड फॉर्म्स अ पेयर. अब इस पैर को क्या बोलते हैं, बायवेलेंट टेट्राड होमोलोगस पैर और साइनप्स. तो अभी मुझे क्या पता चलेगा, अभी वो सेल में तो क्रोमोसोम था, क्रोमेटिन था, उलझा हुआ स्ट्रक्चर था. उसने अपने आप को, भाई अभी मुझे मियोसिस करना है तो उसने सेल डिवीजन को तो रेडी है, उसने अपने आप को कंडेंस डुप्लीकेट किया और जब प्रोफेज स्टार्ट हुआ तो कंडेंसेशन स्टार्ट हो गया. क्रोमोसोम हाईली आपको मतलब वो थिन स्ट्रक्चर होकर आपको विजिबल हो गए. अभी अब जैसे वो विजिबल हो गए तो अपने आपकी जोड़ी पहचान लेंगे, ओ यू आर फ्रॉम आई कलर का कोड या कम विथ मी एंड स्टैंड विथ मी. सो दिस इज व्हाट हैपन इन जाइगोटिन. तो बायवेलेंट फॉर्म होता है और होमोलोगस क्रोमोजोम बन चुके हैं, मतलब आई कलर के साथ में खड़े हो जाएंगे, हेयर कलर के अलग, एवरीथिंग जो जो भी जिसके जिसके होमोलोगस क्रोमोसोम अपने साथ में खड़े हो जाएंगे एंड दैट स्टेप इज जाइगोटिन, मतलब पैर बना लिया. नाउ पैचिटिन. पैचिटिन इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज पैचिनेमा, पैची नेमा मतलब थ्रेड, पैची मतलब थिक. और ये जो ये वही ये वो स्टेज है जहाँ पे क्या होगी, क्रॉसिंग ओवर होगी. हमेशा याद रखना क्रॉसिंग ओवर हमेशा होमोलोगस क्रोमोजोम के बीच में ही होगी और नॉन सिस्टर क्रोमैटिन्स जो हैं वो क्या करेंगे, तो दूसरे से क्रॉसिंग ओवर करेंगे एट द पॉइंट दैट इज नोन एज काइसमाटा. दिस एक्चुअली दिस जो क्रॉसिंग ओवर है इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर एक्सचेंज ऑफ जेनेटिक मटेरियल एंड दैट्स व्हाई इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर जेनेटिक वेरिएशन. फॉर एग्जाम्पल व्हाट आई सेड, दिस इज फ्रॉम माई मदर, This is from my father. और यहाँ पे देखो क्रॉसिंग ओवर हो गई नॉन सिस्टर क्रोमैटिन्स में. इन दोनों के बीच नहीं होगी, सिस्टर क्रोमैटिन्स में क्या उनमें क्या वेरिएशन आएगा, वो भी तो दोनों सेम ही है. बट जेनेटिक वेरिएशन करने के लिए क्रॉसिंग ओवर किस में होगी, नॉन सिस्टर क्रोमैटिन्स में एट द पॉइंट नोन एज काइसमाटा. तो पैचिटिन मतलब जो थर्ड स्टेप है प्रोफेज के उसमें सबसे इंपॉर्टेंट प्रोसेस होगा दैट इज क्रॉसिंग ओवर. अब होगा अब फोर्थ दैट इज डिप्लोटीन. डिप्लोटीन मतलब डिप्लो मतलब टू, नेमा मतलब थ्रेड. इसमें क्या होगा, क्रॉसिंग ओवर रहेगी, वो उसमें क्रॉस ओवर कर लिया है बट अभी धीरे धीरे जैसे ही क्रॉसिंग ओवर हो गई, फॉर एग्जाम्पल Let me draw and then you do, then you understand. Crossing over दिख रही है यहाँ पे, इसका structure जो है
ये सेल में क्रॉसिंग ओवर हो चुकी है, बट नाउ डिप्लोटिंग में पैर में है, वो एक साथ खड़े रहेंगे क्रॉसिंग ओवर के बाद. जब जेनेटिक एक्सचेंज हो गया देन ऑल्सो दे आर अटैच्ड टू एट वन पॉइंट, वहां पे भी वो अटैच्ड हैं, बट अभी यहाँ पे इनमें क्या स्टार्ट होगा, थोड़ा सा रिपल्शन स्टार्ट होगा बिकॉज अब इनको सेपरेट होना है, इनको डॉटर सेल्स बनानी है, तो क्या हो जाएगा, थोड़ा सा रिपल्शन स्टार्ट होगा एंड एट द सेम टाइम न्यूक्लियोलस एंड न्यूक्लियर मेम्ब्रेन स्टार्ट टू डिसअपियर. और सेंट्रियोल्स अब जब जो डुप्लीकेट हुए थे धीरे धीरे दे विल स्टार्ट मूविंग टू द अपोजिट एंड ऑफ द सेल. सो व्हाट इज डिप्लोटीन, डिप्लोटीन में क्या होगा, होमोलोगस क्रोमोसोम जिनमें क्रॉसिंग ओवर हुई है बिटवीन नॉन सिस्टर क्रोमेटिन्स, वो क्या होंगे, साइड में रहेंगे, एक साथ खड़े होंगे, बट दे स्टार्ट रिपेलिंग ईच अदर एंड न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एंड न्यूक्लियस स्टार्ट डिसअपीयरिंग एंड सेंट्रियोल्स दे विल मूव टूवर्ड्स द अपोजिट पोल. देन एट द एंड डायकाइनेसिस, डायकाइनेसिस मतलब टर्मिनाइजेशन ऑफ प्रोफेज. इसमें क्या होगा, फिर से रिपल्शन एक टिप पे रहेंगे पर रिपल्शन अभी भी कर रहे हैं, और इसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन पूरी तरह डिसअपियर हो चुकी है, न्यूक्लियस पूरी तरह डिसइंटीग्रेट हो चुका है, सेंट्रोमियल्स अपने अपोजिट एंड पे पहुंच चुके हैं एंड दे आर कनेक्टेड विद द स्पिंडल फाइबर. So that is the end of prophase. So let's revise first. Liptotene, zygotene, pachytene, diplotene, diakinesis. 1, 2, 3, 4, 5, which is given in your textbook. Liptotene matlab condensation hona, dikhne lagna chromosome ke structure mein. Homologous chromosome, condensation ho gaya, jo duplicate huye the. Phir, फादर और मदर जो हैं उनका जो एक जायगोट जो सॉरी जायगोटीन में क्या होगा, ये दे विल कम टू अपनी अपनी जोड़ी बना लेंगे. अच्छा ओके यू आर फ्रॉम आई कलर, ओके स्टैंड विथ मी, जायगोटीन में इतना होगा और वो क्या बना देंगे, टेट्राड मतलब होमोलोगस क्रोमोसोम. फिर आएगा पैचिटीन जहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस होने वाला है, दैट इज क्रॉसिंग ओवर, इसका मतलब जेनेटिक वेरिएशन होगा. क्रॉसिंग ओवर हो गई, उसके बाद आएगा डिप्लोटीन, यहाँ पे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और न्यूक्लियोलस डिसअपेयर होना स्टार्ट कर देंगे, सेंट्रियोल्स अपनी मूव दे विल स्टार्ट मूविंग टू द अपोजिट एंड यस देयर इज अ रिपल्शन बिटवीन नॉन सिस्टर क्रोमैटिन्स. देन टर्मिनलाइजेशन, डायकाइनेसिस मतलब टर्म मतलब वो एंड हो गया प्रोफेज, उसमें न्यूक्लियस और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कंप्लीटली डिसइंटीग्रेट, अटैच रहेंगे आपके क्रोमोजोम नॉन सिस्टर क्रोमैटिन्स एट द टिप एंड सेंट्रियोल्स दे विल अपेयर टू अप दे विल अपीयर मूव टू द अपोजिट पोल्स ऑफ द सेल्स एंड दे आर जॉइंड बाय द स्पिंडल फाइबर. दैट्स हो गया, तो प्रोफेज खत्म, 1-5 वाला स्टेप खत्म. नाउ मेटाफेज, मेटाफेज में कुछ नहीं, मेटाफेज में बहुत ईजी है. मेटा मतलब जैसे माइटोसिस में याद किया था, मेटाफेज में इक्विटोरियल प्लेन में वो दोनों अरेंज हो जाएंगे, बट अभी भी दे आर लिटिल बिट दे आर अटैच बोथ नॉन सिस्टर क्रोमैटिन्स, दे आर नॉट कम्प्लीटली सेपरेटेड, दे आर अटैच, सो दे विल अरेंज देयर सेल्स फ्रॉम एट द इक्विटोरियल प्लेन. यहाँ पे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन न्यूक्लियोलस पूरी तरह गायब है, सेंट्रियोल्स एकदम साइड में खड़े हो चुके हैं, अपोजिट पोल में हो चुके हैं और स्पिंडल फाइबर की हेल्प से क्रोमोजोम को बीच में पकड़ के रखा है इक्विटोरियल प्लेन में. स्पिंडल फाइबर कहाँ कनेक्ट करते हैं, सेंट्रोमियर में, एंड डू नॉट फॉरगेट टू ड्रॉ अ स्पिंडल फाइबर फ्रॉम बोथ दी सेंट्रियोल्स ऑल्सो इन योर डायग्राम. नाउ एनाफेज, एनाफेज मतलब क्या होगा, डिसजंक्शन होगा, अब सेपरेट हो जाएंगे वो दोनों क्रोमोजोम, मतलब जेनेटिक वेरिएशन करने के बाद जो नए जो जेनेटिकली मॉडिफाइड हमको मिले, जेनेटिकली मॉडिफाइड शुड नॉट यूज दैट, जेनेटिकली जो डाइवर्स अभी जो वेरिएशन आया था उसको अब एनाफेज में क्या होगा, डिसजंक्शन हो जाएगा, अब ये दोनों क्रोमोसोम्स दोनों अपोजिट डायरेक्शन में चले आएंगे. सो हाफ ऑफ द नंबर स्टार्ट्स मूविंग टू द अपोजिट पोल, सो आई हैव स्टार्टेड विथ 2 क्रोमोसोम इफ आई एम नॉट रॉन्ग, सो 1 क्रोमोसोम विल गो टू 1 सेल एंड अदर क्रोमोसोम ऑन द अदर साइड, सो क्रोमोसोम नंबर बिकम्स हाफ. सो आई हैव स्टार्टेड विथ 2, I am getting daughter cells, I will get the daughter cell with one chromosome in each. So that is T
टेलोफेज। तो अभी इफ यू कैन सी हियर, तो हियर यहाँ पे एक क्रोमोसोम आया जेनेटिकली मॉडिफाइड, जेनेटिकली जो जिसमें वेरिएशन आया था, और यहाँ पे एक, ये दोनों अपना अपना क्रॉसिंग ओवर करने के बाद जो एक्सचेंज सेगमेंट्स है, जेनेटिक पार्ट है, उसको एक्सचेंज करने के बाद नए वाले रूप में अपोजिट डायरेक्शन में मूव हुए, उसको बोलते हैं एनाफेज, डिसजंक्शन हुआ एंड दे विल रीच टू अ स्टेज यहाँ पे टीलोफेज। टीलोफेज में क्या होगा, रिवर्स ऑफ प्रोफेज। प्रोफेज में, प्रोफेज और मेटाफेज में क्या हो रहा था, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और न्यूक्लियोलस दे स्टार्टेड टू डिसअपियर। अब टीलोफेज में क्या होगा, फिर से आएंगे। अब किसकी, अगर जैसे ही न्यूक्लियर मेम्ब्रेन आई, स्पिंडल फाइबर का धीरे धीरे गायब करना स्टार्ट हो जाता है। बट अगेन अब ये जो क्रोमोसोम, व्हाट हाउ आई हैव शोन यू, दो डॉटर सेल्स मिलेंगी। देखो एक को मैंने ग्रीन से दिखाया और एक को मैंने कम्प्लीटली ब्लू से दिखाया है। इनमें जो जेनेटिक वेरिएशन आ चुका है, और ये दो, मतलब दो से स्टार्ट किया था मैंने, आई हैव स्टार्टेड, इफ यू रिमेंबर माई स्लाइड्स ऑफ इंटरफेज वाली, तो आई हैव स्टार्टेड विद दिस, सी इन जाइगोटेन, इफ यू कैन सी आई हैव स्टार्टेड विद दिस टू, मतलब 2N था ना, दो क्रोमोसोम्स थे, दो क्रोमोसोम्स थे यहाँ पे। और टीलोफेज में क्या हो गया, एक ग्रीन वाला ऊपर और ब्लू वाला नीचे, मतलब हाफ हाफ, मतलब हाफ हो गए, 2N से किस पे आ गए हम लोग, डायरेक्ट एक एक पे आ गए। तो यहाँ पे क्रोमोसोम रिक, और इसके बाद क्या होगा, क्रोमोसोम खुद अभी वो उसी फॉर्म में नहीं प्रेजेंट रहेगा क्रोमोसोम। मैंने क्या कहा था, ये रिएक्शन रिवर्सिबल है, तो फिर से क्या हो जाएगा, वो फिर से किस फॉर्म में आ जाएगा, क्रोमैटिन में, फिर से वो क्रोमैटिन बन जाएगा, और फिर एट द एंड यू विल गेट साइटोकाइनेसिस आफ्टर टीलोफेज वन, यू विल गेट, यू विल, योर सेल विल गो साइटोकाइनेसिस वन। इसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, न्यूक्लियोलस रीअपियर, स्पिंडल फाइबर कंप्लीटली डिसअपियर, यू गेट टू डॉटर सेल्स हैविंग वन वन क्रोमोसोम। यू कैन टेक, अगर आपने स्टार्टिंग के मियोसिस के डायग्राम में चार बनाए हैं, तो इधर ना डॉटर सेल्स जब दोगे तो दो दो दिखाना, सो इट ऑल डिपेंड्स अपॉन यू। बट अगेन टू सिंप्लीफाई, टेक टू क्रोमोसोम ओनली एंड डिवाइड इट, सो हियर क्रोमोसोम रिकॉइल टू फॉर्म अ क्रोमेटिन मटेरियल। सो दिस इज द एंड ऑफ मियोसिस वन, सो लेट्स स्टार्ट विथ मियोसिस टू। मियोसिस टू में अभी जो सेल, मान लीजिए अभी हमने, अभी मेरा जो डायग्राम हमारा याद करो, एक ग्रीन था एक ब्लू था, दो क्रोमोसोम लिए थे, तो वो क्या होंगे, अब उनका डिवीजन स्टार्ट होगा। मैंने क्या कहा कि अब डुप्लीकेशन नहीं होगा, मियोसिस में एक ही बार डीएनए डुप्लीकेट होता है, बार बार नहीं। अब इस प्रोफेज में क्या होगा, जो बेचारा वो सेल लेके आया है, अब जो क्रोमोसोम जेनेटिकली वो हो गए हैं, एक्सचेंज हो गए हैं, जेनेटिकली एकदम वेरिएशन उनमें आ चुका है, क्रॉसिंग ओवर हो गई, अब उनका एक्सचेंज होगा, अब उनका डिवीजन होगा, एक्सचेंज नहीं डिवीजन होगा। अब डिवीजन कैसे होगा, ये आपके बुक के इस डायग्राम से हम समझ लेते हैं। बिफोर दैट आई थिंक आई शुड डू दिस मियोसिस वन का ऑल्सो एक्सप्लेनेशन। 1, 2, 3, 4, 5 एक्सप्लेन, इन दिस डायग्राम दे हैव टेकन 4 क्रोमोसोम टुगेदर, 4 क्रोमोसोम। What I have taken in my diagram, 2 chromosome. In this example, they have taken 4 chromosome. So you can also cross check whether you are getting the same answer or not. So 4 chromosomes liye the, aur ye dekho inke daughter cells. Do do chromosomes hain. Inhone 4 liye hain. They have taken 4 na, 1, 2, 3. See, they have taken 2 homologous, matlab 4 chromosome all together. दो जोड़ियां ली थी, दो जोड़ियां, 4 क्रोमो, उसमें 4 क्रोमोसोम हो गई। 4 क्रोमोसोम जब लिया तो कितने बने उनके पास, 2 डॉटर सेल बने, जिनके पास कितने थे, दो दो क्रोमोसोम, तो 4 का 2 हो गया, मतलब हाफ हो गया, तो दैट इज मियोसिस वन। नाउ मियोसिस टू, मियोसिस टू में क्या होगा, अभी
ये आपका यहाँ पे प्रोडक्ट मिला था, ओके मैम, दो क्रोमोसोम। नाउ यू कैन सी ना कि यू ऑल्सो कैन अंडरस्टैंड ना कि मैम क्या बोलने की कोशिश कर रही है, कि दो क्रोमोसोम इधर पे और दो क्रोमोसोम यहाँ पे। तो जब यहाँ पे दो क्रोमोसोम, अभी यही चीज यहाँ पे आई है बच्चे, यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे लेके आई मैं, तो यहाँ पे दो क्रोमोसोम है प्रोफेस में। मैंने क्या बोला था, एक ही बार डीएनए डुप्लीकेट होता है मियोसिस, दो बार प्रोफेज हो रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं कि दो बार डीएनए डुप्लीकेट, एक बार कर दिया स्टार्टिंग में इंटरफेस के बाद मियोसिस वन लिया, और अब बारी है तुरंत प्रोफेज टू में घुसने की, नो डीएनए डुप्लीकेशन। और मैंने क्या एक इंट्रोडक्शन में बोला था, दो बार न्यूक्लियर डिविजन होंगे। तो पहले इस डायग्राम से अगर बात करें, फोर क्रोमोसोम्स लिए उन्होंने, वो दो क्रोमोसोम पे आए मियोसिस वन, अब मियोसिस टू चालू होने वाला है। माइटोसिस समझा है तो मियोसिस अभी तुरंत समझ। ये दो दो सेल्स हैं, यही दो डॉटर सेल्स मिली थी, ये डॉटर सेल नंबर फॉर एग्जाम्पल इनको वन दे दो, इनको टू दे दो, ठीक है। ये प्रोफेस में हो गए, ये ऐसे हो गए। प्रोफेस में क्या होता है, प्रोफेस में दे आर थिक, दे बिकम्स थिन, उनका स्ट्रक्चर दिखने लगता है क्रोमोसोम का, और वो दोनों एक साथ यहाँ पे क्रॉसिंग ओवर नहीं, ये एकदम माइटोसिस के जैसा है, कुछ नहीं करना है उनको। होमोलोगस को उन्होंने साथ में खड़ा किया, फिर क्या आएगा प्रोसेस, मेटाफेज। प्रोफेज में कुछ नहीं, जैसे माइटोसिस पे किया था साइड में, इनको एक साथ खड़े हो चुके हैं अभी आके, कि भाई अब मुझे आगे मेटाफेज की तरफ ले चलो। तो अब मेटाफेज में क्या हो गया, दोनों क्रोमोसोम ने खुद को इक्विटोरियल प्लेन पे अरेंज किया। मेटाफेज में क्या होता है, अगर इक्विटोरियल प्लेन पे अरेंज हुआ तो इसका मतलब न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और न्यूक्लियोलस पूरी तरह डिसइंटीग्रेट हुई होगी, स्पिंडल फाइबर आई हुई होगी, तो वो आ गई है यहाँ पे, सेंट्रियोल्स भी आ ही चुके थे। उसके बाद एनाफेज, एनाफेज मतलब डिसजंक्शन, सेंट्रोमियर का टूटना। क्या होता है, सेंट्रोमियर का टूटना, जैसे ही सेंट्रोमियर टूटेंगे सिस्टर क्रोमैटिन्स अलग हो जाएंगी। तो अभी ये इधर का ही देखो, ये इसके लिए है और ये इसके लिए है। आई होप यू कैन, यस दिस इज फॉर दिस सेल और दिस इज फॉर दिस। तो यहाँ पे दो क्रोमोसोम्स हैं, है यहाँ पे दो क्रोमोसोम्स, इनका क्या हुआ, ये मेटाफेज में अरेंज हुए हैं, मेटाफेज में जाएंगे तो क्या बनाएंगे, अभी आगे चल एनाफेज में डिसजंक्शन हो, मतलब दूर की तरफ स्प्लिट, सेंट्रोमियर स्प्लिट और टूट गए, तो ऊपर की तरफ गए, दो उधर दो इधर। सिमिलरली इनका फिर क्या आएगा, टिलोफेज आएगा, टिलोफेज में क्या होगा, प्रोफॉर्मेशन होगी फ्रॉम पेरीफेरी टू सेंटर एंड देन साइटोकाइनेसिस, साइटोप्लाज्मा डिवाइड हो जाएगा एंड यू विल गेट द फोर डॉटर सेल्स। फोर डॉटर सेल्स इसमें क्या होगा, आपने स्टार्ट किससे किया था, फोर क्रोमोसोम्स में इस स्ट्रक्चर की बात करो, फोर क्रोमोसोम में मियोसिस वन कंप्लीट किया, मैम मेरे पास तो दो क्रोमोसोम बाकी रह गए, और जैसे ही मियोसिस टू कंप्लीट हुआ यू गॉट वन वन क्रोमोसोम ईच, वन टू थ्री फोर, वन वन क्रोमोसोम, हैप्लॉइड स्टेज में आ गए। तो दिस इज मियोसिस, मियोसिस इज रिडक्शनल डिवीजन बिकॉज योर नंबर बिकम्स हाफ, क्रोमोसोम बिकम्स हाफ। ये कब हो जाता है, आपके मियोसिस वन में ही हाफ कर देते, चार का दो कर ही दिया और उसके बाद कुछ नहीं, जैसे माइटोसिस हुआ चार हैप्लॉइड सेल्स मिल जाएंगे, चार हैप्लॉइड सेल्स मिल जाएंगे और उसके बाद मियोसिस टू कंप्लीट हो जाएगा, चार हैप्लॉइड सेल मिलने के बाद ही मियोसिस टू खत्म हो जाएगा। नाउ व्हाट इज द सिग्निफिकेंस ऑफ मियोसिस, सी आई एम एक्सप्लेनिंग यू अगेन एंड अगेन कि गैमेट फॉर्मेशन में अभी वेरी सिंपल लैंग्वेज, इफ आई वॉन्ट टू एक्सप्लेन गैमेट फॉर्मेशन, माई सेल्स डिप्लॉयड 46 क्रोमोसोम है, मुझे मेरे मम्मी ने 23 क्रोमोसोम ही दिए होंगे और पिताजी ने भी मुझे 23 क्रोमोसोम दिए होंगे, अभी तो उनको जोड़ के मुझमें 46 आया। बट अगर इफ आई टेक द एग्जाम्पल नाउ, इफ आई टेक द एग्जाम्पल ऑफ माई फादर ऑल्सो हैज 46, तो अब उनको मुझे
उनको तो मुझे सिर्फ 23 आगे की जो जर्नी बढ़ानी है उनमें तो उनको हैप्लॉयड ही मुझे देना पड़ेगा, इफ ही विल गिव मी बोथ विल गिव मी डिप्लॉयड डिप्लॉयड नंबर ऑफ क्रोमोसोम इन माई सेल, मेरे में कितने होंगे, मेरे में तो 46 46 बहुत ज्यादा हो जाएंगे, मुझे तो हैप्लॉयड ही चाहिए ना उनसे, सो दैट आपके 23 लूंगी और पापा मम्मी के 23 लू लूंगी, मेरे पास तो 46 हो जाएगा, मेरा सम तो 46 का मुझे बनाना है। तो मियोसिस की प्रक्रिया होती है, जब जायगॉट बॉर्न होने वाला रहता है, जब जायगॉट बनता है, बॉर्न नहीं, जब जायगॉट बनता है उसको तो 46 की जरूरत है, 23 मम्मी से 23 पापा से, तो वो 23 बनाने की जो प्रक्रिया है, जो 23 क्रोमोजोम हैप्लॉयड क्रोमोजोम जो बॉर्न करता है मियोसिस। आपके फादर के वो जो सेल्स हैं उसमें स्टेज आएगी सेल डिवीजन, जब जायगॉट बनता है तो उसमें मियोसिस होता है, तो क्या होता है मियोसिस, 46 मिलते हैं बट मियोसिस के डिवीजन के कारण रिडक्शन होता है और रिडक्शन के कारण में 46 का क्या आएगा, 23 आएगा, एंड दैट 23 आई विल टेक एंड 23 आई विल टेक माय मदर। सो व्हेन द गैमेट्स यूनाइट द मियोसिस टेक्स प्लेस व्हिच रिजल्ट्स इन रिडक्शन ऑफ 46 क्रोमोसोम, सो इफ द गैमेट्स विच आर कमिंग फ्रॉम फादर साइड एंड मदर साइड दे विल गो, फर्स्ट राउंड क्या होगा, पहले वो मियोसिस कर लेंगे तो 23 एक हैप्लॉयड स्टेज बनेगी, फिर वो 23 को कंबाइन करके जो जायगॉट बनेगा दैट विल बी 46 एंड दैट विल ग्रो एंड गिव यू अ न्यू, अ 9 months लेटर इट विल रिजल्ट इन अ बेबी। नाउ हियर आई वॉन्ट टू एड वन पॉइंट, गैमेट फॉर्मेशन के लिए तो मियोसिस कर लिया, हैप्लॉयड सेल थे 23 23 लाना था, 46 की कंडीशन लगानी थी जायगॉट में, तो वो तो मियोसिस हो गए, पर उसके बाद जब ये तो मान लीजिए जर्म सेल में हो गया, उसके बाद फ्रॉम अ जायगॉट टू 9 month व्हाट काइंड ऑफ डिवीजन विल टेक प्लेस, माइटोसिस। और तब से लेकर अब तक अभी भी हाइट बढ़ रही है, वेट बढ़ता है, क्या हो रहा है, माइटोसिस हो रहा है। क्यों हो रहा है माइटोसिस, क्योंकि माइटोसिस का जो एंड प्रोडक्ट है या माइटोसिस की जो डॉटर सेल है दे आर आइडेंटिकल टू देयर पेरेंट सेल, देयर इन केस ऑफ मियोसिस दे आर नॉट आइडेंटिकल टू, इफ आई एम मेरी हाइट बढ़ रही है तो मेरे सेल्स बढ़ रहे हैं जो माइटोसिस की प्रक्रिया कर रहे हैं, क्यों, इसलिए तो आइडेंटिकल है ना, कुछ अलग नहीं आ रहा है, मियोसिस नहीं कर सकते क्योंकि वहां पे जेनेटिक वेरिएशन स्टार्ट हो जाएगा, तो मियोसिस इसीलिए कहाँ पे होता है, सिर्फ जर्म सेल में, एंड माइटोसिस होता है आपके मैट्रिक्स। इन दिस टाइप ऑफ सेल डिवीजन 4 हैप्लॉइड डॉटर सेल्स आर फॉर्म फ्रॉम 1 डिप्लॉइड सेल, तो स्टार्टिंग से डिप्लॉइड सेल से 4 हैप्लॉइड हम बना देते हैं। नाउ ड्यूरिंग दिस 2N कंडीशन बोली थी मैंने, 2N कंडीशन मतलब टोटल 4 क्रोमोसोम, तो सिंपल करो, ड्यूरिंग दिस सेल डिवीजन क्रॉसिंग ओवर अकर बिटवीन द होमोलोगस क्रोमोसोम एंड देयर फॉर जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन अकर, दैट्स वाई द जेनेटिक डाइवर्सिटी इज देयर इन, ड्यू टू दिस ऑल द 4 डॉटर सेल्स आर जेनेटिकली डिफरेंट फ्रॉम पेरेंट सेल, दे आर जेनेटिकली डिफरेंट, दे आर नॉट आइडेंटिकल, जेनेटिकली मतलब दे हैव सो इन एडिशन टू देयर पेरेंट कैरेक्टर दे हैव समथिंग डिफरेंट, इन एडिशन भी नहीं, एक अलग थोड़ा एक जेनेटिकली अलग होंगे उनके कैरेक्टर्स, एंड फ्रॉम ईच अदर टू, अगर 4 डॉटर सेल्स बनी है तो उनके भी जेनेटिकली वेरिएशन होगा। तो दिस इज डन, so we have completed mitosis also and meiosis also, for your better understanding I would like to open this presentation again so that you can understand mitosis and meiosis ka dono ka together kaisa role hai, simultaneous kaisa ek role hai in for your in your life, so this is the example, sexual production both पेरेंट्स प्रोवाइड हाफ ऑफ द जेनेटिक इन्फॉर्मेशन, आपको पूरी थोड़ी देंगे, आपको 46 देंगे,
नहीं, उनको 20, आपको कितना चाहिए? आपको 46 चाहिए, तो 23 शुड कम फ्रॉम योर फादर साइड एंड 23 शुड कम फ्रॉम योर मदर साइड, ऑल यूनाइट टू गेट 46. तो ये जो पूरा प्रोसेस है वो कौन, वो 46 से 23 हैप्लॉयड बनाने की जो पूरी प्रोसेस है वो कौन करेगा? मियोसिस. और उसके बाद जैसे ही फट ये हो जाएगा, जैसे ही 23 और उसका जब यूनाइटेशन यूनाइट होंगे ना, तभी तो जायगोट बनेगा. फिर उसमें क्या हो जाएंगे, स्टार्ट क्या हो जाएंगे? माइटोसिस. चार सेल्स थे, देखो कितने बने. फिर 9 मंथ लेटर अक्यूट बेबी, एंड आफ्टर दैट ऑल्सो माइटोसिस इज टेकिंग प्लेस बिकॉज आपकी हाइट और वेट सब, हाइट तो बढ़ी ना, उसके बाद कितने ही रह गए. तो यस, so now I can say a journey, whole journey of a, I will take the examples of us only, in humans. They are the journey from a zygote to a adult. It all goes to cell division, that is mitosis as well as meiosis. Mitosis का एक और role मैंने बताया था. In case of us, it is going, it is important for growth. But in case of a यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स लाइक अमीबा, दे आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर मल्टी सेलुलर, फॉर असेक्सुअल रिप्रोडक्शन. सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में गैमेट फॉर्मेशन में हमारे केस में कौन यूजफुल है? मियोसिस. सो इन दिस वे वी हैव एंडेड दी योर सेकेंड चैप्टर, दैट इज लाइफ प्रोसेस इन ऑर्गेनिज्म. माइटोसिस और मियोसिस बहुत इंपॉर्टेंट टाइप, बहुत इम्पॉर्टेंट पार्ट है आपके सेल डिवीजन, आपके चैप्टर के भी. व्हाट आई रिक्वेस्ट, व्हाट आई सजेस्ट ऑल, प्लीज ड्रॉ द डायग्राम एंड आफ्टर दैट राइट दी अबाउट द वर्ड्स आर लिटिल डिफिकल्ट बट नॉट एज कंपेयर टू द एनिमल क्लासिफिकेशन. नो नीड टू वरी, राइट डाउन, रिफर माई पीपीटी सो दैट द थिंग वेरी इजी फॉर यू. एंड next video will start with some other new topic. Thank you.